हेलो एवरीवन। आज हमारे पास ये कास्टर का वैक्यूम क्लीनर है और इसमें प्रॉब्लम ये है कि जब भी हम इसको ऑन कर रहे हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा एबनॉर्मल नॉइस है और ये ज़रूरत से ज़्यादा वाइब्रेट भी कर रहा है, जो कि कुछ ठीक नहीं है। और अब हम इसको जो है ना डिसमेंटल करेंगे और देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम हो गया है। इसको ओपन करेंगे और इसके अंदर से गार्बेज कलेक्टर को निकालेंगे और इसको चेक करेंगे कि आखिर हुआ क्या है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये जो फिल्टर है वो नीचे पड़ा हुआ है और गार्बेज कलेक्टर जो है ये पूरी तरीके से खाली है। गार्बेज कलेक्टर जो है ये पूरी तरीके से खाली है। तो ये सारी चीज़ें जो है ये बिल्कुल एबनॉर्मल है और इसको यूज़ करते टाइम किसी ने भी ये सोचा ही नहीं होगा कि ये भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। और ये फ़िल्टर यहाँ से देखें, ये आपको मैं दिखा सकता हूँ कि ये यहाँ पे ऐसे डैमेज है। फ़िल्टर इतनी बुरी कंडीशन में नहीं है क्योंकि ये फ़िल्टर यूज़ ही नहीं हुआ है, तो हो सकता है कि कुछ ही टाइम बाद ये नीचे गिर गया हो और उसके बाद में सारा का सारा जो डस्ट है वो इधर जाके एक्यूमुलेट हो गया होगा अंदर, और अंदर एक्यूमुलेट होने की वजह से क्या हुआ कि इसका बैलेंस आउट हुआ और बैलेंस आउट होने के बाद अब इसके अंदर जो है बैरिंग में फॉल्ट होगा और ये वाइब्रेट बहुत ज़्यादा कर रहा है। तो अब हम इसको 1 बाय 1 इसको डिसमेंटल करेंगे और देखेंगे कि वाइब्रेशन कहाँ से आ रही है। तो ये मैं आपको दिखा दूं कि ये इसके अंदर स्टार स्क्रूज़ लगे हुए हैं। अब आपके पास अगर स्टार एलन की है तो उससे भी आप इसको जो है ना अनस्क्रू कर सकते हैं, और या मेरे पास में जो है वो सेट के अंदर जिस तरीके से कि स्टार का जो है स्क्रू ड्राइवर है T10, और इसको मैं इस एक्सटेंशन की मदद से यूज़ करूँगा। ये स्क्रू डायरेक्टली प्लास्टिक के अंदर जो है टाइट हुआ है, तो इसको जब वापस हम बंद कर रहे होंगे तो उस वक्त इस बात का ख्याल रखना होगा कि हम इसको ओवर टाइट ना करें, वरना हो सकता है कि ये प्लास्टिक डैमेज हो जाएगा। आप स्टार एलन की भी यूज़ कर सकते हैं और स्टार स्क्रू ड्राइवर भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी कोई टूल आपके पास में हो। लेकिन मैं ये मशवरा दूंगा कि पहले आप लोग जो है ना अपने पास में टूल्स एटलीस्ट थोड़े से जमा करें, और ज़रूरत नहीं है कि आप एकदम ही सारे टूल्स जो है वो ख़रीद लें। जिस टूल की ज़रूरत हो वो टूल आप जो है ना मार्केट से ख़रीद लें, जैसे कि आपके बजट के हिसाब से हो। और अगर बजट थोड़ा सा अच्छा है तो आप पूरा सेट भी ख़रीद सकते हैं, ताकि ये है कि फ्यूचर में आपके पास कंप्लीट सेट होगा तो आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, दोबारा मार्केट नहीं जाना पड़ेगा। और उसका एक एडवांटेज ये भी होता है कि सेट आपको थोड़ा सस्ता पड़ता है। और ये मैं एक चीज़ बताता चलूँ, ये एक वाल है। इस वाल का काम क्या है कि अगर फ़िल्टर सही से लगा हुआ नहीं है तो एयर फ्लो बहुत ज़्यादा होता है। जब एयर फ्लो बहुत ज़्यादा होता है तो ये वाल बंद हो जाता है, और बंद होने की वजह से क्या है कि ये आपके इक्विपमेंट को सेव कर लेता है। लेकिन अब हमें देखना यह है कि आखिर इसके साथ हुआ क्या है कि ये इतनी ज़्यादा वाइब्रेशन क्यों कर रहा है। तो ये सारे अनस्क्रू हो गए हैं। अब होपफुली कि ये मेन इसका जो कवर है ये बाहर निकल जाएगा। लूज़ तो हो गया है ये, और आपको ऐसे हिलाकर इसको चेक कर लेना कि कहाँ पे ये रुक रहा है। तो जिस किसी जगह पर भी ये रुक रहा होगा वहाँ से या तो आपको इसको अनलॉक करना है, या वहाँ पे स्क्रू जो है वो अभी भी टाइट है। तो ये एक एरिया है जो कि अभी भी बहुत ज़्यादा टाइट फील हो रहा है।
और जबकि स्क्रू जो है वो पूरे तरीके से निकल गया है, लेकिन यहाँ पर हो सकता है कि यहाँ पर कुछ एक क्लिक लॉक हो। तो अक्सर ब्रांड्स ये हरकत करते हैं कि आधा जो है स्क्रू लगा देते हैं, आधा क्लिक लॉक कर देते हैं मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कम करने के लिए, लेकिन ये रिपेयरिंग के टाइम पे थोड़ा सा चैलेंजिंग हो जाता है, और ख़ास तौर पे अगर कोई नया बंदा हो तो और ज़्यादा होता है। तो अब मैं जो हूँ, ये जो ज़्यादा डीप में है, मैं इन्हें भी अनस्क्रू कर रहा हूँ, क्योंकि अभी तक ये पता नहीं चल पा रहा कि ये आखिर अटक किस चीज़ की वजह से रहा है। ये वाला एक बहुत ज़्यादा मुश्किल कर रहा है, और आई थिंक कि ये इसमें टाइट तो हो गया है, और अगर मैं इसको इससे होल्ड करता हूँ सॉकेट से तो मैं इसको प्रेस नहीं कर पा रहा। तो अब मैं प्लायर से कोशिश करूँगा। क्लिक लॉक को भी अनलॉक करके देख लेते हैं। इसका मतलब इतना है। तो ये देखें, ये इसका हेड जो है वो सामने आ गया है, और इस तरीके से ये कवर खुल गया है। और आप देख सकते हैं कि अंदर हालत कितनी बुरी है कि मोटर जो है वो पूरी गंदी हो गई है। आई थिंक इसने डस्ट एक्यूमुलेट कर लिया होगा। और अब जो मेन चैलेंज है वो ये है कि हमें इसकी जो है यहाँ तक पहुँचना है, जो इसका सक्शन क्रिएट करने वाला सेंट्रीफ्यूगल पंप है यहाँ पर। और यहाँ तक जो पहुँचने के लिए हमें इसको दोबारा यहाँ से अनस्क्रू करके ये वाला कैप ऊपर से अलहदा से खुलेगा। तो ठीक है, पहले यहाँ देख लेते हैं कि कोई स्क्रू ऐसा है तो नहीं कि जो इसको रोके। तो ऐसा कुछ नहीं है। थोड़ी देर के लिए हम इस प्लास्टिक के पार्ट को हटा देते हैं, स्क्रूज को भी हटा देते हैं, और अब हम फोकस करते हैं इसके ऊपर जो ये एक नहीं खुल रहा हमसे। तो इस दफ़ा ये और ज़्यादा डेप्थ में है, और पता नहीं कि क्यों नहीं खुल रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। सारे आराम से खुल गए हैं और ये नहीं खुल रहा है। हो सकता है ये मेटल में लगा हुआ हो और ये सीज हो गया हो रस्ट के साथ। खैर देखेंगे इसको भी खोल के। तो जब तक मैं इसको खोलने की ट्राई करता हूँ, और खोलने के बाद आपको दोबारा दिखाता हूँ। तो लकीली इसके अंदर ये 2.5 mm की एलन की जो है वो फिट हो गई है, और अब जो है ये हम निकाल सकते हैं इसको बाहर। चलो, ये भी खुल गया है और ये भी इस तरीके से बाहर आ गया है। तो ये भी प्लास्टिक में ही लगा हुआ था, लेकिन पता नहीं क्यों ज़िद कर रहा था और बाहर नहीं आ रहा था। अभी
जिन टूल्स का काम ख़त्म हो गया है वो सारे टूल्स जो है अभी हम वापस रख देते हैं। ये एक बेस्ट प्रैक्टिस होती है, नहीं तो आपके अगर टूल्स मिसप्लेस हो जाएं और फिर आपको दोबारा मिल नहीं रहे हों तो बेहतर ये होता है कि जिस टूल का काम ख़त्म हो जाए उसे आप वापस उसके सेट के साथ में रख दीजिए। तो ये स्टार्ट एंड स्टॉप का जो बटन है इसको अभी हमें बाहर निकालना है और ये यहाँ से बाहर की तरफ निकल तो जाएगा, तो उससे पहले हमें इसके कनेक्शन को जहन में रखना होगा कि ये जो दो हैं ये मोटर की तरफ जा रहे हैं और वो जो दो हैं वो न्यूट्रल और फेस के हैं। तो खैर हम इसको ऐसे करेंगे और निकाल देंगे। और कैपेसिटर के अंदर भी कुछ इस तरीके से नहीं है न्यूट्रल और फेस का, तो हम किसी भी डायरेक्शन में लगा सकते हैं। तो हमने ऐसे किया और ऐसे किया तो ये डिस्कनेक्ट हो गया। अब इसका भी काम नहीं है, इसको भी साइड में कर देते हैं। अब हमें इसको खोलना है, तो देखें कितनी आसानी से ये खुल गया है। और आपको मैं दिखाऊं कि मेन मसला क्या होता है कि लोग जब लापरवाही करते हैं तो उस लापरवाही का नतीजा ये होता है। तो देखें ये मैं इस वाल की बात कर रहा था। ये वाल क्या करता है कि जब इस तरीके से ये बाय ग्रेविटी रुका रहेगा, लेकिन जैसे ही पंप ज़रूरत से ज़्यादा सक्शन करेगा, मतलब कि फ़िल्टर नहीं है, तो उस वक्त फ्री एयर फ्लो होता है। तो फ्री एयर फ्लो के टाइम पे इसको ऊपर आना है और ऊपर आके इसको बंद कर देना है सक्शन को। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ मार्क्स हैं, इसने कुछ करने की कोशिश तो की है, लेकिन ये एक तरीके से सेफ्टी डिवाइस है और ये सेफ्टी डिवाइस ने अपना काम किया होगा। लेकिन उसके बावजूद भी जो यूज़र्स हैं ना, उनकी भी लापरवाही होती है। तो वो लापरवाही मैं भी आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से इक्विपमेंट को डैमेज कर देती है। तो आप ये देखते चलें कि ये अंदर से भी जैम हो गया है और यहाँ पे आपको ये गार्बेज नज़र आ रहा है। इसका मतलब है कि ये अंदर किस कदर इसमें गार्बेज जो है वो जमा हुआ होगा। आप ये देखें, ये रैपर्स नज़र आ रहे हैं और यहाँ से भी आप देख सकते हैं कि अंदर किस तरीके से कचरा जो है वो भर गया है। अब ये कचरा भरने की वजह से भी हो सकता है कि वाइब्रेट कर रहा हो, लेकिन हमें इसका बैरिंग भी चेक करना होगा कि इसके बैरिंग में तो प्ले नहीं आ गया है। लेकिन लकीली बैरिंग के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और फर्दर इसको चेक करते हैं, फिर पता चलेगा कि इसे हम किस तरीके से दोबारा बैक टू वर्क कर सकते हैं। अब हम बात कर रहे थे कि हमें इसको किस तरीके से जो है खोलना है और चेक करना है। तो सबसे पहले ये एक रबर गैस्केट है, इसको भी निकालते हैं और इसको भी साइड में रख देते हैं। इसका काम सिर्फ और सिर्फ क्या होता है कि ये जो एयर सक करे वो सिर्फ यहाँ से करे और बाकी कहीं से जो है वो एयर इस साइड पे ना जाए और ना ही यहाँ से एयर दूसरी साइड पे जाए। और इस तरीके से यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि ये जो एक फ़ैन लगा हुआ है ये मोटर को ठंडा करने के लिए लगा हुआ है। तो सबसे ज़्यादा जो चैलेंज होता है वो क्या होता है कि कोई भी इस तरीके से पंप है और उसमें इम्पेलर लगा हुआ है या इस तरीके से बिलोर लगा हुआ है, तो उसे अगर मैं यहाँ से खोलना चाहूँगा तो ये तो घूमता रहेगा और ये एक जगह पे रुकेगा नहीं। तो इसको खोलने की भी कुछ तरकीब्स होती हैं। तो सबसे पहले मैं ये कोशिश करूँगा कि ये पूरा का पूरा जो है ये बाहर आ जाए यूनिट। तो देखें कि ये कितने आराम से रबर गैस्केट के साथ में लगा हुआ था और ये पूरी गैस्केट इसकी आ गई है यहाँ पर इस तरीके से। और इसको साइड में रख देते हैं। और अब इस प्लास्टिक होल्डिंग का भी कुछ काम नहीं है, इसे भी हम साइड में रख देते हैं। तो ये है जो कि असल में इसकी मेन मोटर है और यही सारा काम करती है। और जितने भी वाट्स वगैरह की हम बात कर रहे होते हैं कि जी कितने वाट की मोटर है और उसकी पावर कितनी होगी और वो सक्शन कितना प्रोड्यूस करेगी मोटर, तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो इस मोटर्स पे ही डिपेंड कर रही होती हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे इसकी वोल्टेज रेटिंग है, कितनी फ्रीक्वेंसी पे चलेगी, और यहाँ पे इसकी पावर और इसके एम्पियर के बारे में इन्होंने नहीं लिखा हुआ। तो अक्सर होता है क्या है कि जो मैन्युफैक्चरर क्लेम कर रहे होते हैं ना, उससे बहुत ही कम पावर की इन्होंने मोटर लगाई हुई होती है, लेकिन इन्होंने डिज़ाइन को इस तरीके से मैनिपुलेट किया हुआ होता है कि लगता है कि जैसे कि जो है ना कोई बहुत ज़्यादा
वैक्यूम जनरेट हो रहा है, लेकिन असल में मोटर की जो है पावर कम होती है। अच्छा, अब आप इधर देख सकते हैं कि इधर कुछ और स्टार स्क्रूज लगे हुए हैं। अगर मैं इन्हें खोलूँगा तो ये पंप मोटर से अलहदा हो जाएगा। तो ये इम्पेलर तो मोटर के साथ ही लगा होगा क्योंकि एक ही शाफ्ट है। ये देखें, ये मैं अगर इसको रोटेट करता हूँ तो ये आप शायद देख पा रहे हो कि ये अंदर भी रोटेट कर रहा है। तो ये जो है रूटर की शाफ्ट पे ही लगा हुआ है, लेकिन ये हाउसिंग जो है ये हम अलग कर सकते हैं। ये एक सेट है, देखें यहाँ पर मल्टीपल साइजेस हैं हमारे पास अवेलेबल। तो इनमें से हम एक आप ट्राई करेंगे और होपफुली कि कोई एक लगना चाहिए। तो ये वाला लग गया है जो कि T20 है, और T20 से हम इसको आसानी से खोल सकते हैं। तो ये एक दफ़ा हल्के से लूज़ हो जाए, उसके बाद में आप इसको को डायरेक्ट हाथ से पकड़ के और खोलेंगे तो ये ज़्यादा जल्दी हो जाता है। ये देखें, ये साइज़ में छोटे, लेकिन इसमें T10 की जगह T20 का स्टार ड्राइवर लग रहा है। और ये भी खुल गया है, और ये भी खुल गया है, और ये भी खुल गया है। अच्छा, जितने भी स्क्रूज आप खोलें आपने याद रखना है कि किस तरीके से आप जो है ना उसको खोल रहे हैं, किस तरीके से अलहदा कर रहे हैं, और वो आपको काम किस वक्त आएगा जब आप इसको वापस फिट कर रहे होंगे। तो यहाँ पे कुछ लॉक लगे हुए हैं जिनको कि हमें निकालना है। तो इम्पेलर और पंप अलहदा हो गया है, लेकिन ये जो इसका हाउसिंग है वो इस पार्ट के साथ में कनेक्ट है, और इसमें जो है कुछ लॉक सिस्टम है जो कि हमें ढूंढ के और उसको 1 बाय 1 खोलना होगा। दूसरी कोशिश हम ये कर सकते हैं कि हम पहले इसको खोलें ताकि ये शाफ्ट से जो है इम्पेलर अलहदा हो जाए। सिर्फ इस पार्ट को 2 पीस में करें और इसको खोलें और अंदर से क्लीनिंग करें और वापस इसको एज इट इज़ बंद कर दें। तो जैसे कि हम यहाँ देख सकते हैं कि ये इतनी आसानी से खुलने वाला नहीं है, और कुछ लॉक वगैरह भी जो है ना नज़र नहीं आ रहे। तो खैर पहले हम इसे खोलने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पर इसकी चूड़ी को देखना बहुत ज़रूरी है। सम टाइम ये मतलब उल्टी साइड पे होती है। तो ये अगर हम देखें तो ये बिल्कुल सीधी चूड़ी है, तो ये इसी साइड पे ही खुलेगा। तो इसको पकड़ते हैं, और पकड़ के सबसे पहले हम इसको टिक करके देखते हैं कि ये शायद ऐसे खुल जाए। नहीं, ये इतनी आसानी से खुलने वाला नहीं है। और प्रॉब्लम यह है कि दूसरी साइड पे ये एक बहुत नाजुक सा पंखा लगा हुआ है, जिसको कि पकड़ेंगे तो ये डैमेज होने का चांस है। तो पहले हम इस पंखे को ही निकाल लें तो ज़्यादा बेटर होगा। और इसको निकालने के लिए हमें एक छोटी सी कोई रॉड चाहिए। खोल सकेंगे नहीं, ये भी बहुत ज़्यादा टाइट है। और अमूमन ये इस तरीके से बहुत ही घटिया डिज़ाइन है कि यहाँ पर इन्होंने कोई भी नट वगैरह नहीं लगाया हुआ, और इस फ़ैन को ही इस शाफ्ट के साथ में थ्रेड बना के टाइट कर दिया है। तो ये असम्बल करना तो आसान होता है, लेकिन इसको खोलते टाइम जो है ना बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो अब आखिरी हल ये है कि इस फ़ैन के ब्लेड को हम जो है प्लायर की मदद से पकड़ें, और पकड़ के इसको ताकत से ऐसे खोल दें। देख सकते हैं कि अनस्क्रू तो हो रहा है,
लेकिन ये फ़ैन बाहर नहीं आ रहा है। ये देखें फ़ैन भी इसकी वजह से 2 ब्लेड जो है टेढ़े हो गए, इनको खैर बाद में सीधा कर सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल कुछ कोशिश करके इसको बाहर निकालना है। तो आखिरकार थोड़ा सा ये फ़ैन डैमेज हुआ है, लेकिन ये खुल गया है और अब हम मोटर को भी इससे अलग कर सकते हैं। तो ये देखें आप, ये मोटर इससे अलग हो गई है और यहाँ तक देखें आप कचरा जो है आ गया है। ये स्पेसर है और ये इसके नीचे बैरिंग है। बैरिंग में हल्का सा प्ले है, लेकिन ये इतना कोई ज़्यादा ख़राब नहीं है। साउंड वगैरह नहीं कर रहा है, ये भी साउंड नहीं कर रहा है, लेकिन जो वाइब्रेशन थी उसकी जो असल वजह है वो मैं आपको बताता हूँ कि उसकी वजह क्या है। उसका जो एक रीज़न है वो ये है कि ये जो हाउसिंग आप देख रहे हैं ना प्लास्टिक की, यहाँ पर देखें जिस तरीके से ये जो प्लास्टिक की हाउसिंग है, इसके अंदर अगर आप देखें तो ये प्ले आ गया है। देखिए बैरिंग में प्ले नहीं है, लेकिन ये हाउसिंग के अंदर इतना ज़्यादा प्ले है, तो ये वाइब्रेट कर सकता है। और ये हाउसिंग में प्ले जो है वो किस वजह से आया है वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि इसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा कचरा जमा हुआ है। और अब क्वेश्चन ये है कि हम इसको कैसे डिसमेंटल कर सकते हैं। चले आ जाएं, इसको थोड़ा सा ज़रा ऐसे पकड़िएगा, इसी प्लायर से पकड़ लें तो अच्छा है। बस इसको ऐसे काबू में रखें। जोर से इधर से पकड़ें, ये भूतनी का निकलेगा, थोड़ा सा तंग करेगा ये। आपका हाथ नहीं मेरा हाथ इतना भी पड़ जाए ना, बस थोड़ा सा और घुमाएं तो घुमा के ठोकना पड़ेगा, ताकि ये जो है ना, मैं क्यों ना ना ऐसे नीचे करेंगी तो फिर फोर्स ज़मीन पे चली जाएगी ना, जो मैं लगा रहा हूँ। पकड़ो दोबारा पकड़ो। खुलेगा। ठोक कर ही खोलना है, तो थोड़ी जगह देनी चाहिए थी उनको ठोकने के लिए। वाला तो ये है। ये इसके अंदर कचरा है और ये कचरा भी ट्यूज़र की मदद से निकाल देंगे और इसको धो भी सकते हैं।
जी बेटे। तो ये इस तरीके से कचरा आके जम जाता है और ये इसकी बैलेंसिंग आउट कर देता है, जिसकी वजह से इसमें जो है ये वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हाई आरपीएम पे चल रहा होता है। और इस तरीके से अगर इसके अंदर कुछ भी जमा हो तो ये बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करता है। इसके अंदर से हमने मैक्सिमम जो है वो कचरा निकाल दिया, इतना ज़्यादा कोई कचरा नहीं था, लेकिन ये है कि बैलेंस आउट करने के लिए ये इतना डर्ट काफ़ी है। असल में ये वेट और ड्राई दोनों पे काम करता है, तो ये वेट पे अगर ड्राई काम किया है इसने और इसके अंदर कचरा चला गया है तो इस तरीके से हो जाता है। एक और ट्यूज़र किधर है? तो ये क्लीनिंग के बाद है, देख सकते हैं कि किस तरीके से ये अंदर तक साफ़ किया है मैंने इसको सर्फ में डाल के, और बिल्कुल ये न्यू हो गया है। ये हमने अंदर से रूटर निकाला है, तो ये आप देख सकते हैं कि दोनों जो कार्बन पीस हैं ये वाले ये आपस में मिल गए हैं। और अब इनके बीच में गैप बनाने का एक ही तरीका है कि इनको बाहर निकाल के और इनको दोबारा से रूटर इंसर्ट करने के बाद फिट किया जाए। तो ये देखें, इस तरीके से हम इसको निकाल सकते हैं। और हमें ये भी चेक करना है कि मोटर के अंदर जो है बेरिंग हाउसिंग के अंदर प्ले अगर वो ज़्यादा है तो उसको भी हमें जो है ना कम करना है। तो ये देखें इस तरीके से हमने ये दूसरा वाला भी हमने निकाल दिया। एक कार्बन्स की जो इन्होंने असम्बली है वो बहुत अच्छी बनाई है कि इतनी ज़्यादा इसने तकलीफ़ नहीं दी है, और बहुत आसानी से जो है ना दोनों कार्बन भी निकल गए। और अंदर एक ये एक स्प्रिंग वॉशर है। ओके, अब बारी आती है इस रूटर को इसकी हाउसिंग के अंदर इंसर्ट करना है। और करने के बाद हमें ये चेक करना है कि इसमें यहाँ पर कहीं प्ले तो नहीं है। और ये जो स्प्रिंग वॉशर है ये इसके अंदर इधर लास्ट में ऐसे जाके लास्ट में बैठता है।
तो अक्सर आपने देखा होगा कि अगर जूसर मशीन वगैरह को ऑन या ऑफ़ करते हैं तो वो अप डाउन होती है शाफ्ट। तो ये जो स्प्रिंग वाशर है ना, ये इस काम के लिए होता है कि इसको एक ही पोजीशन के ऊपर जो है ना रखे और टाइट करके बेरिंग को जो है पकड़ के रखे। तो ये इस तरीके से हमने इसके अंदर वापस डाल दिया है। ये आप देख सकते हैं कि बराबर हो गया है सब कुछ। और अब बारी आती है कि हम हाउसिंग को टेस्ट करें कि हाउसिंग जो है वो किस तरीके से इसको होल्ड कर रही है, और उसके बाद में इसमें कुछ पिले है कि नहीं है। तो थोड़ा सा पिले मुझे लग रहा है, और हल्का सा इसमें ये पिले है। और आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि ये कुछ ये आप कुछ देख सकते हैं कि ये कुछ जलने के निशान आते हैं जो कि रगड़ की वजह से हुए हैं। तो इसका मतलब है कि ये इस जगह पे वाइब्रेट कर रहा था। तो अगर हम इधर कोई पैकिंग रख के फिर बेरिंग लगाएंगे तो फिर वाइब्रेशन बंद हो जाएगी। तो ये जो पिले है इसकी पैकिंग के लिए हम यहाँ पर इस्तेमाल करने लगे हैं ये एक टिशू। तो टिशू जो है वो सबसे ज़्यादा आसान और सबसे अच्छी चीज़ है। और ये मैं आपको बताता हूँ क्यों। क्योंकि ये इस तरीके से इसके अंदर टाइट भी हो जाएगा, और अगर माइनर पिले है तो ये इसको पूरे तरीके से कवर भी करेगा, और आप इसको बहुत आसानी से जो एक्स्ट्रा टिशू है वो आप निकाल सकते हैं। तो जहाँ जहाँ पे भी ज़रूरत होगी वहीं पे ही टिशू जो है वो रुक जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है बहुत आसानी से इसकी हाउसिंग को रिपेयर कर सकते हैं। और अगर इसके अंदर पिले नहीं होता तो ये इस तरीके से कभी भी टिशू इसके अंदर नहीं जाता। एक स्पेसर आ गया इसके अंदर यहाँ नीचे, और ये आप देख सकते हैं कि अभी भी इसमें थोड़ा सा वो है। ये एक वाशर और आ गई, और वाशर के बाद में ये इस तरीके से एक और वाशर को हमने सेंटर कर दिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हमने यहाँ पे इस नट को वापस टाइट कर देना है। इस तरीके से हम इसको इम्पेलर को टाइट कर देंगे। और आप ये देखें कि ये हाउसिंग के अंदर ये थोड़ा सा जो प्ले ये बेरिंग का है, लेकिन बेरिंग जो है हमारा ठीक कंडीशन में था, तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये बिल्कुल ठीक हो गया है। अब हमें मोटर हाउसिंग इसके अंदर बिठा देनी है। मोटर हाउसिंग से पहले हमें यहाँ पे ये एक स्प्रिंग वाशर है वो रखना है, और ये स्प्रिंग वाशर रखने के बाद में ये स्प्रिंग वाशर है तो उसकी वजह से ये पूरा भी नीचे बैठ नहीं रहा है, लेकिन जब हम इसको टाइट करेंगे तो ये खुद ब खुद नीचे तक बैठ जाएगा। ये दो जो हैं ये इसके हैं, और तीन, ये और ये चार।
play with this screw. No baby, no. अच्छा, उसके बाद में ये बहुत ही आसान है, लेकिन ये देखना है कि यहाँ पे ये जो कनेक्शन वाले पॉइंट हैं, ये जो पॉइंट है ये कार्बन के इस एरिया को टच होना चाहिए। अगर ये टच नहीं होगा तो ये काम नहीं करेगा। सारे गुम कर दो, आप सब गुम कर दो स्क्रूज। उसके बाद पापा जो है वो ढूंढते रहेंगे, ठीक है। इसको थोड़ा सा उल्टी साइड पे चूड़ी घुमाते हैं, तो जब टिक करके आवाज़ आती है इसका मतलब ये सही जगह पे चूड़ी इसकी बैठेगी। और फिर इसको हैंड टाइट करने के बाद में इसको ऐसे टाइट कर देते हैं। तो अभी हम इसके ऊपर ये इसको वापस टाइट कर देंगे। टाइट करने के लिए हमें इसको अगर सीधा बिठा कर दबाएंगे तो आसानी होगी, वरना तो ये फंस जाएगा। सीधा तो नहीं जा रहा है। हाथ में उठा के हैमरिंग करने से ये होगा कि आप जिधर चोट लगाना चाह रहे हैं ना उधर ही चोट लगेगी। और ये देखें, ये बिल्कुल वैसे ही अपनी पोजीशन में आ गया है। इसको आप घुमा के देख सकते हैं, ये घूम भी बराबर रहा है। अब हम इसको थोड़ा सा टेस्ट कर लेंगे यहीं पे ही, क्योंकि इसको वापस फिट करने से पहले एक दफ़ा टेस्ट कर लेना बेहतर होता है। Where is one more like this? Where is? Where is one more? अब इस पॉइंट के ऊपर थोड़ा सा एहतियात करनी है, क्योंकि अगर ये स्क्रू अंदर गिर गया तो ये निकालना बहुत मुश्किल होता है। तो बेहतर ये है कि इसको ऐसे प्लास्टिक के अंदर पहले इंसर्ट कर दें इस तरीके से, और उसके बाद इसको आप पोजीशन करें और दोनों को एटलीस्ट
जब ये दो दो चूड़ी हो जाए तो फिर आप इसके ऊपर जो है स्पैनर यूज़ कर सकते हैं आराम से। इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने इसको लगा दिया है। ये फ़ैन मैं अभी नहीं लगा रहा क्योंकि अभी मैं जब इसको टेस्ट करूँगा और टेस्टिंग में अगर सारी चीज़ें बराबर हैं तो फिर हम इसे असम्बल करते टाइम ही लगा देंगे। और ये AC करंट है तो इसमें आपको कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी कनेक्शन कहीं पे भी जा सकता है, कोई इसमें इशू नहीं होता। और इसकी डायरेक्शन जो है वो सेम ही रहेगी। सीरीज़ मोटर है और कनेक्शन अभी हमने वापस लगा दिए हैं और ये मोटर के कनेक्शन होगा, ये मेन होगी। और अब हम इसको टेस्ट करेंगे। तो टेस्टिंग के दौरान हमने सिर्फ इसमें ये चेक करना है कि वाइब्रेशन जो थी वो अभी भी है मोटर में या नहीं है। बस हमारा जो प्राइम मोटिव है वो यही है कि मोटर की जो वाइब्रेशन है वो चली जाए। अच्छा, इसको थोड़ा सा पकड़ के रखना है ये प्लास्टिक वाले साइड से, और किसी जगह पे हाथ नहीं लगाना क्योंकि वहाँ पर अभी सप्लाई वोल्टेज आ जाएंगे। तो आप ये देखें कि ये मोटर जो है ये बड़ी ज़बरदस्त तरीके से चल रही है और वाइब्रेशन इसमें नहीं है और साउंड भी बिल्कुल जो है वो नॉर्मल हो गया है। अब टाइम है कि हम इसको वापस असम्बल करें। तो ये देख सकते हैं कि इस तरीके से इसके ऊपर कुछ निशानात हैं। ये निशानात भी बताते हैं कि कौन सी गैस किट इधर आएगी और किस तरीके से आएगी। सेफ्टी ने बहुत अच्छे तरीके से काम किया है। तो अभी हम इसको इस तरीके से लगाएंगे और ये रबर गैस किट वापस अपनी जगह पर आ गई और ये आ गई है हमारा पंप आ गया। ये जो गैस किट है ये इस पार्ट को और इस पार्ट को सील करेगी आपस में, ताकि किसी भी तरीके से जो है ना, अगर आप वाटर को उठा रहे हैं फ्लोर से तो वो भी अंदर ना जाए। तो ये इस तरीके से इसके ऊपर आके पूरे तरीके से बैठ जाएगा। देखें इस तरीके से बहुत अच्छे तरीके से और हर चीज़ फ्री है। अब आपने एक वायरिंग कनेक्शन देखना है और वायरिंग कनेक्शन को देखते हुए इसको ऐसे रोटेट करना है और रोटेट करके इसको अपनी जगह पे ले आना है। सबसे पहले ये जो दो हैं ये मोटर की जो हाउसिंग है जो बैक साइड पे है उसको होल्ड कर रहा है। तो हम इनको टाइट कर देंगे। ये सही से टाइट हो गया है। और तो इसमें 2.5 के एलन की जो थी लग रही थी और देखते हैं कि शायद ये टाइट हो जाए। नहीं, 2 एलन इसको स्टार की से ही टाइट करना पड़ेगा और मेरे पास इस वक्त दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है सिवाय इसके कि इसको मैं प्लायर से पकड़ के घुमाऊँ। इतना टाइट काफ़ी है। ये देखना है कि ये लूज तो नहीं है। इसको आप ऐसे हिला के देख सकते हैं। नहीं, ओवर टाइट नहीं करना है क्योंकि नहीं तो काम ख़राब हो जाएगा पूरा। और ये अगर स्लिप हो गया तो फिर समझें कि दोबारा एल्फी वगैरह लगाकर इसको जोड़ना पड़ता है, वो एक और काम है। तो
बेटर यही है कि हम इसको अभी ध्यान से कर लें। और ये हमने पावर कनेक्शन और मोटर के कनेक्शन अभी करने हैं। तो ये मोटर के कनेक्शन हो गए और ये है आगे जी पावर का कनेक्टर। तो ये भी हमने लगा दिया। अच्छा, ख्याल ये रखना है कि टेस्टिंग के बाद में अनप्लग आपने करना है जब भी कभी काम करना है, तो इस तरीके से। और अब हम इसे बिठा देंगे। ये देखेंगे कि वायर वगैरह जो है, मैं आपको दिखा भी दूँ कि किस तरीके से अलग जगहों से गुजरेंगे और ये इस तरीके से इसके ऊपर आएगा। इसको दोबारा मैं इस ब्लॉक से निकालना नहीं चाह रहा, क्योंकि वापस इसको इस ब्लॉक में डालना एक कई गुना बड़ा चैलेंज है। लेकिन ये डिज़ाइन ऐसा है कि इसको निकाले बगैर तो ये इस तरीके से लग गया है। ये लॉक इधर फिट हो गया है। ये अब बॉक्स अप हो गया है। अब मैं आपको ये दिखाता हूँ कि ये सेफ्टी डिवाइस इसकी काम कर रही है या नहीं कर रही। और उसूलन तो यह है कि जब एयर फिल्टर नीचे नहीं है तो इसको ऊपर जाना है और जाकर इसको जो है ये जो डिवाइस है ये काम नहीं करती इतने कोई अच्छे तरीके से। वाइब्रेशन जो है इसकी ख़त्म हो गई है और ये बेसिकली इस तरीके से ये जो डिवाइस है इसको लॉक कर देना चाहिए जिस वक्त फ़िल्टर नहीं हो तो। लेकिन ये ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे, तो क्या कर सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते। अब आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से हमने इसको ठीक किया और ठीक करने के बाद में अब इसका जो है फ़ाइनल टेस्ट है। पहले तो ये था कि इसको अगर ऑन करते थे तो ये थोड़ी देर भी जो है ना इसकी आवाज़ ऐसी थी कि ड्रोनी सी, कि ज़्यादा देर इसको ऑन नहीं रख पाते थे। अब हम ये करेंगे कि जो मैस इसकी वजह से हुआ है, हम सबसे पहले इसी को ही बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम कर रहा है और अच्छा पावरफुल है। और अब मैं फ्लोर क्लीनिंग भी इसी से ही करूँगा। कहाँ से सीधा है कहाँ से उल्टा है, ऐसा ही है शायद। ओके, तो स्टार्ट। वेल काम कर रहा है, लेकिन अगर डिज़ाइन की बात करें तो मैं कार्चर को डिज़ाइन के लिए सिर्फ आधा नंबर ही दूंगा, क्योंकि इतना कोई घटिया किस्म का इन्होंने जो है ना ये फ्रंट पे इसका सक्शन के लिए लगाया जो फ्लोर टूल है, और इतना छोटा सा कि खैर कुछ लोगों के लिए अच्छा होगा, क्योंकि छोटा सा है तो
छोटी छोटी सी जगहों के ऊपर जो है ना आराम से क्लीनिंग हो जाती होगी, लेकिन खैर मुझे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। आफ्टर ऑल ये हमारे पास पहले ख़राब था और अब जो है ये सही है। आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं एक दफ़ा और। देखें वाइब्रेशन भी चली गई है। तो मेन चीज़ है कि वाइब्रेशन चली गई है। अब ये अगले 3-4 साल और चल सकता है।